गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो आज डे 2 है। कल तो हम लोग बहुत थक गए थे, बहुत बहुत पार्टी किया, बॉनफायर किया और फिर हम लोग सो गए लेट नाइट। सुबह सोच रहे थे कि 7 बजे उठ जाएंगे, बट थोड़ा लेट हो गया क्योंकि रात को सोए ही बहुत लेट थे। और अभी नहा धो के हम लोग रेडी है और बस वेटिंग फॉर आशीष, वो भी रेडी हो जाए फिर हम लोग निकलते हैं। यहाँ बच्चे लोग तो क्रिकेट चालू कर दिया है। अबे यार, अरे बोल तो दे आर स्पेंडिंग देयर क्वालिटी टाइम। एक शॉट देखना है, ये देखो। अरे वाह। सिक्स। सो दोनों बच्चों ने ये देखो पूरे बगीचे में ढूंढ ढूंढ के सब फ्लावर्स जमा किए। अभी तो हम लोग थोड़ा नाश्ता और चाय वगैरह लेने के लिए रुके, तो चाय वगैरह लेके फिर चलते। तो हम लोग वड़े वाले के उधर आए हुए हैं। दिस इज यहाँ का बहुत फेमस वड़ा पाव। यस, वड़ा पाव ना। बस यहाँ पे किनारे पे गाड़ियाँ लगा दी है। ये थोड़ा वड़ा पाव वगैरह खा के फिर आगे गांव में चलते हैं। गांव इज़ वेरी क्लोज, वी हैव कम टू दी विलेज। हमने ऑर्डर दे दिया, बच्चे लोग वहाँ पे अपना गप्पे मार रहे हैं, ये लोग अपना गप्पा मार रहे हैं। मैं और आशीष रुके हुए वड़ा पाव के लिए। तो ये अपने गांव स्टाइल रोड जो ओरिजिनल सिंगल पट्टी टाइप्स, तो यहाँ पे मज़ा आता है। मतलब फ्रेश ऑक्सीजन, मतलब ऐसे यू जस्ट डोंट नीड एसी, कुछ नहीं, बस ऐसे ही चलते रहो। स्लो लाइफ बट फन, मतलब टू एक्सप्लोर सच थिंग्स कि भाई यहाँ पे लाइफ कैसा रहता है एंड यू नो हाउ पीपल स्टे एंड एवरी प्लेस वेयर वी गो इज़ वेरी क्लीन, हाइजीनिक। ऐसा नहीं कि यू नो जैसे अभी हम लोग वड़ा पाव सेंटर गए थे तो वहाँ पे भी इट वाज वेरी क्लीन, नीट, टेस्ट वाज ऑथेंटिक, यू नो सस्ता, नॉट लाइक यू नो वेरी एक्सपेंसिव। सो आई थिंक पीपल आर गुड हियर। लुक्स लाइक कि चलो देयर, यहाँ का रूटीन सुबह का ऐसे ही रहता है, लोग आके यहाँ पे स्टॉल में आके खा के फिर निकलते हैं। यू जस्ट ट्राइंग टू मिमिक दैट। और अभी छुट्टी पे है तो सब खाते पीते रहना चाहिए, बाकी तो बाद में अपना रूटीन शुरू ही हो जाता है व्हेन वी आर बैक टू स्क्वायर यू नो द लाइफ। बट तब तक तो मज़े करो। आ गए यहाँ पे विलेज में। जस्ट लुक एट दी ब्यूटी है, रॉ रोड्स। ये देखो टिपिकल जो विलेज का वाइब्स। अच्छा, हाँ मंदिर से ना। सो ये हम गांव में आए हैं घूमने, और इधर ये जो सारे घर है ना, दी चीपेस्ट है। बिकॉज इधर जो ब्रिक्स यूज होते हैं ना, उनका नाम चिरा करके कुछ है। चिरा ऐसा करके उसका नाम है। 1/3 कॉस्ट, 1/3 कॉस्ट भाई। में जो ब्रिक्स प्रॉपर सीमेंटिंग होता है ना, यहाँ पे यूजुअली ये लोग ऐसे ब्रिक्स वापरते। जैसे वो भी देखो, ये देखो खाली पूरा का पूरा घर मामूली बीच में सीमेंट डाला है। दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग, वेरी। सर्वाइव इन दिस वेदर। तो मोस्टली जितने भी घर है इसमें ये ऐसे बन टाइप जाता के है। ही। और ये हार्डली 2-3 महीने में घर रेडी हो जाता है। इतना फास्ट, इट इज़ वेरी क्विक, सस्ता भी पड़ता है। आओ પેલ કોંકેન કે ના આપણે આમ પેલ આવ આવ છે ને અહીંયા આવ એ આવું તંત્રે નવી ને બેટા भाई डैम। ये उनका खुद का पूरा बगीचा है एक्चुअली। जस्ट लुक एट दिस, ट्रीज ही ट्रीज है। टेंपल रन।
आओ आगड़ा आओ वैशाली आओ चले। मेज जैसा लग रहा है, देखो बच्चे लोग टाइम पास कर रहे हैं। ये देखो ये पाइनएप्पल का है, ये पाइनएप्पल का जैम इतना अच्छा बना ये भी है ना। ये लोग पाइनएप्पल जैम्स बनाते हैं इससे, शरणा वैशाली वो पूरा बनाना का फील। लेकिन किड्स आर एक्सप्लोरिंग, हम लोग अभी एक्सप्लोर कर रहे हैं। शाम को बॉनफायर करना तो दृश्य तो उसकी स्टिक्स ढूंढ रहा है। फ्री टाइम है, वी आर नॉट टू मच कीन ऑन लॉट ऑफ साइट सीइंग, ये कर रहे हैं हम लोग। सो इट इज़ मोर फन एज लॉन्ग एज किड्स आर एंजॉइंग एंड एक्सप्लोरिंग एंड गेटिंग टू लर्न समथिंग न्यू। हम लोग ने सबने उनके फार्म से दालचीनी, तज, वो सब के पत्ते निकाल के लाए, कड़ी पत्ता, वट एवर ग्रोइंग इन द फार्म, दे जस्ट पैकिंग इट फॉर अस, लेके जाओ बॉम्बे। सो अभी हम लोग निकल रहे और जाते जाते एक घर देखा, कृष्णाई। सो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट है रेडीमेड घर का। सो दे विल हैव अ प्लॉट एंड आप जैसा बोलो वो बना के सीधा यहाँ पे वो खाचा रख के नीचे ज़मीन में जॉइन कर देंगे। ये यहाँ पे आजकल मतलब द बेस्ट पार्ट इज़ कि आपके उधर कुछ कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, बना के आपके उधर लेके आएंगे, जस्ट असेंबलिंग, जो जैसे आइकिया में मिलता है वैसा कॉन्सेप्ट। आपका वॉल्स वगैरह लेके आएंगे, यहाँ पे असेंबल करेंगे और घर रेडी। तो ये भी आजकल यहाँ पे बहुत चलता है, जिनके पास बड़े बड़े प्लॉट्स है तो वो लोग ऐसा ले लेते हैं, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट दे देते और एक 2-3 शायद मैं भी 10-15 दिन में घर इज़ रेडी इंस्टेंट। एंड बेसिकली इट इज स्टिल यू कैन डिसअसेंबल एंड यू नो मूव इट वेर एवर यू लाइक। तो ये आजकल पता चला हमको, बहुत चलता है ये कॉन्सेप्ट। हम लोग यहाँ पे एक पिट स्टॉप, फोटो ब्रेक। तो अभी हम ये रिवर क्रॉस कर रहे हैं गणपतिपुले जाते वक्त। सो फाइनली आफ्टर 2.5 hours ऑफ ड्राइव हम लोग पहुँच गए हैं गणपतिपुले एंड वी चोज टू कम टू मालगुन बीच। गणपतिपुले सुपर क्राउडी, तो अभी ये सीज़न है तो डजंट मेक सेंस वहाँ जाना। सो थोड़ा ही आगे आओ तो मालगुन बीच मिलता है। यहाँ पे आ गए मालगुन बीच पे, यहाँ पे थोड़ा समय बिताते हैं। यहाँ पे सब स्टॉल्स है खाने पीने के, तो सी ऐसे सब एक्टिविटीज़ होते रहती है, ऑल एक्टिविटीज़। बीच इज़ ब्यूटीफुल, क्लीन है एकदम, जस्ट लाइक गोवा घर का हम लोग जो गए थे। अभी बस यहाँ पे काफ़ी स्टॉल्स है, तो हम लोग ने ये वाले से थाली पीठ और पोहे और जो महाराष्ट्रियन स्टाइल थिंग्स वी जस्ट ऑर्डर्ड, इज़ मेकिंग इट। जैसे बन जाता है फिर चलते हैं, क्योंकि अपना लंच थोड़ा पेंडिंग है ना। सुबह हैवी ब्रेकफास्ट किया और अभी हम लोग यहाँ पे थोड़ा बीच पे ट्रैफिक की वजह से थोड़ा लेट हो गया, तो अभी लंच काइंड ऑफ हैवी ब्रंच सुबह किया और अभी वापस ब्रंच जैसे ही दोपहर को कर रहे हैं। सो ऑथेंटिक मिला है तो दैट इज़ मोर एक्साइटिंग। इतना आ गया थाली पीठ। बच्चे लोग सब खा रहे हैं अभी फ़िलहाल। हम लोग का अभी और भी थाली पीठ आ रहा है और दृश्य और आव्यान दोनों को नारियल पानी पीना उनका खा के हो गया, तो वो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो फिर हम लोग ने सोचा चलो ये साइड निकल चलते हैं ड्राइव करते। ड्राइविंग एक्सपीरियंस इज अमेजिंग, रोड्स आर रियली गुड एक्सेप्ट फॉर लास्ट में हम लोग को थोड़ा पैच मिला, स्पेशली गणपतिपुले एंटर होने के टाइम, बिकॉज दैट वाज मोर अबाउट दी गणपतिपुले मंदिर।
तो उसमें पार्किंग लॉट का ट्रैफिक था, तो वी हैड टू लाइक 15-20 मिनट्स हम लोग को ट्रैफिक में रहना पड़ा। अदरवाइज हम लोग को पूरा रास्ता स्मूथ मिला। अभी हम ये उंडी बीच पे आए, यहाँ पे पार्क की है गाड़ी एंड यहाँ पे वो बीच है। जस्ट लुक एट दिस, यहाँ पे कोस्टल का ये एडवांटेज है, हम लोग गाड़ी चला रहे हैं यहाँ पे बीच साइड में ही है। वी आर एक्चुअली ट्रैवलिंग टूवर्ड्स द कोस्टल एरिया, और ये गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं बीच के साइड में। यहाँ पे देखो सब लोग आए हुए हैं, यहाँ पे ऐसे ही गाड़ी रख देते हैं एंड देन दे एंजॉय। यहाँ पे नाश्ते वाले बहुत रहते हैं स्टॉल्स, यू कैन एक्चुअली टेक वॉट एवर यू लाइक एंड ऑथेंटिक भी मिलता है। पार्क कर लो और एंजॉय करो फैमिली के साथ। ये पूरा अपने पैरेलल चल रहा है, इवन ऑन दी मैप्स यू विल सी। अपना गणपति पुले साइड से हम लोग अभी रिटर्न कर रहे हैं, वी आर गोइंग टू गुहागर जहाँ पे अपना कॉटेज है। बस हम लोग का डिनर हो गया, हम लोग सब अभी आइसक्रीम लेके वैसे ठंडी में आइसक्रीम खाने का मज़ा ही कुछ और है। यहाँ पे चिल्ड है, बट यहाँ पे बहुत सारे आइसक्रीम्स थे उनके पास, तो रहा नहीं गया, तो वी थॉट व्हाई नॉट। रात के 10:30 बजे हुए और बच्चे लोग देखो क्या कर रहे हैं। वर्ल्ड में जिक्र यारा के नाम का कौन सा बदमाश जो मन। एक बाजू चिल्ड क्लाइमेट है और दूसरी बाजू फायर क्रैकर्स। बहुत सारे पॉप्स है। 3 2 1